हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सब बढ़िया। मेरा सिविल कोर्ट में मेंस हो गया है और मैं अभी टाइपिंग करती हूँ। ये देखिए, मैं पढ़ाई भी करती हूँ, बच्चे को भी देखती हूँ, अपना घर भी देखती हूँ, सब चीज़ करती हूँ। और ये मेरा स्किल टेस्ट है, वो भी देखिए। मैं खुद अपना सेल्फ स्टडी करती हूँ। और देखिए, मेरा एग्ज़ाम है, मैं जा रही हूँ एग्ज़ाम देने के लिए। आप प्रे करिए कि मेरा स्किल बढ़िया जाए, बढ़िया से जाए। और देखिए अब क्या होता है। अब मैं कुछ देर बाद मेरा बाबू का ट्यूशन से लाना होगा, मैं उसे ट्यूशन से लेकर आऊँगी, फिर उसको नाश्ता कराऊंगी, दूध पिलाऊंगी, फिर उसका होमवर्क कराऊंगी, फिर मैं खुद पढ़ूंगी। यही मेरा है, खुद पढ़ना भी है, पढ़ाना भी है, खाना बनाना है, खिलाना भी है। यही सब मेरा काम है। ओके फ्रेंड, अब मैं जा रही हूँ टाइपिंग करने। बाय फ्रेंड। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। बाय बाय फ्रेंड।